दोस्तों सावन की महीना शुरू हो चुका है और सावन की महीना में खांसी सर्दी जुकाम ये होता ही है। अगर आपको कफ है यानी खांसी है, क्रोनिक खांसी हो या ड्राई कफ हो या नॉर्मल कफ हो, तो हर किसी में आपको ये जो हर्बल रेमेडी है ये आपको फायदा देने वाले हैं। दोस्तों हम जितने भी आयुर्वेद के मेडिसिन से या कोई भी रेमेडी की बात करते हैं वो प्लांट एक्सट्रैक्ट यानी प्लांट बेस्ड होता ही हमारा, वो नेचुरल फॉर्म में होता है। तो चलिए आज हम कफ के बारे में जान लेते हैं। आपको क्या लेनी है, देखिए दो चीज आपको चाहिए, वन इज पिपली एंड सेकंड वन इज हनी। आपको पिपली लेके आनी है, एक पिपली अगर घर में है तो बहुत बढ़िया है। उसको लेके थोड़ा सा गैस फ्लेम के ऊपर ऐसे थोड़ा सा बर्न करिए। जब बर्न थोड़ा सा हो जाए तो उसको कूटिए, उसका पाउडर बनाइए। तो पाउडर में से 1 ग्राम लीजिए और हाफ स्पून से थोड़ा कम हनी लीजिए, दोनों को मिलाइए और ऐसे चाट लीजिए सुबह शाम 2 टाइम एम्प्टी स्टोमक में। दोस्तों अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और रात में ज्यादा उनको प्रॉब्लम खांसी देता है तो ये हर्बल रेमेडी आपको जरूर फायदा देगा। तो इस जरूर ट्राई करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए। नमस्ते।